अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं सरदार माजिद गुजर और आप देख रहे हैं इजी गोट फार्मिंग। जी हाँ, बिल्कुल। आज के टॉपिक जैसा कि आपने देख लिया होगा वीडियो के ऊपर कि आज का टॉपिक है बकरियों में खांसी का, नज़ला ज़ुकाम खांसी का इलाज। याद रखिए, जब बकरी आपकी नज़ला ज़ुकाम में आती है तो ऑलरेडी उसको बुखार भी हो जाता है। तो नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बुखार एक ही चीज़ में अलामत आ जाती हैं। तो इसलिए इंशाल्लाह हम आपको खांसी का अलग, नज़ले का अलग और बुखार का अलग इलाज नहीं बताएंगे। इन तीनों चारों चीज़ों का कंबाइन इलाज बताएंगे। इंशाल्लाह आप ये इलाज करेंगे तो आपकी बकरी के अंदर से जो नज़ला ज़ुकाम खांसी है वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि आजकल सर्दी का मौसम शुरू हो रहा है तो बिल्कुल अक्सर बकरियों के अंदर ये ऐसा होता है कि उनके अंदर खांसी, नज़ला ज़ुकाम का आना जाना हो जाता है। तो इसके लिए हम आपको एक कावा बनाना सिखाएंगे। देसी इलाज है, देसी इलाज करेंगे तो इंशाल्लाह आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। देसी इलाज का ये होता है कि उसका कोई नुकसान नहीं होता, उसका फ़ायदा ज़रूर होता है लेकिन उसका नुकसान कोई नहीं होता। तो आपने देसी इलाज करना है। देसी इलाज के लिए आपको चाहिए अजवाइन। 2 चम्मच अजवाइन ले लें आप, 2 चम्मच सौंफ ले लें, 2 चम्मच मिलट्ठी ले लें और चाय की पत्ती ले लें 2 चम्मच, और गुड़ आपने अपनी मर्ज़ी का जितना को चाहिए ले लें, और थोड़ी सी दालचीनी 2 चम्मच। मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, 2 चम्मच अजवाइन, 2 चम्मच सौंफ और मिलट्ठी, उसके बाद चाय की पत्ती 2 चम्मच और दालचीनी थोड़ी सी और गुड़ हस्बे ज़ायक़ा। ये चीज़ें आपने ले लेनी हैं। पंसार के स्टोर से आपको मिल जाएंगे आराम से। सौंफ लेके आ जाएँ, अजवाइन लेके आ जाएँ, मिलट्ठी लेके आ जाएँ, दालचीनी लेके आ जाएँ, चाय की पत्ती तो आपके घर में होती है, आप वहाँ से ले लेंगे, और गुड़ भी वहाँ से लेके आ जाएँ। 3 लीटर पानी लें। 3 लीटर पानी को एक पतीले में डालकर तवे पे रखें, और चूल्हे पे रखें, और ये तमाम आइटम उसके अंदर डाल दें और उसको पकाएं। अच्छी तरह पकाएं जब तक वो 2.5 लीटर रह जाए। नहीं, इतना पकाएं कि आधा लीटर पानी जो है उसमें से उड़ जाए गर्म होने की वजह से। तो वो अच्छी खासा तैयार हो जाएगा, पक के बिल्कुल काला शाही कावा बन जाएगा। उसको आप किसी भी छाननी से छान लें पानी को। वो कावा आपने अपनी, जो अगर बड़ी बकरियां हैं तो उनको 10 से 20 ml आप इंजेक्शन के थ्रू 2 टाइम पिला सकते हैं। और अगर छोटे बच्चे हैं तो आप उनको, सबसे छोटे बच्चे हैं तो 5 ml, थोड़े बड़े बच्चे हैं तो 10 ml, इस तरह आप 2 टाइम दिन में दें। इंशाल्लाह उसका नज़ला ज़ुकाम खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो ये स्पेशली सर्दियों में, क्योंकि सर्दियों में ही ज़्यादातर बकरियों को खांसी, नज़ला ज़ुकाम होता है, तो उसके लिए ये बहुत बेस्ट है, बहुत अच्छा है। और अगर आप लोग ये सब नहीं कर सकते, आप ये कावा नहीं बना सकते, ये तमाम चीज़ें पंसार से ख़रीद के लाकर इसको कावा बनाकर आप जानवर को नहीं दे सकते, तो अगर आपको आसान सा कोई हल चाहिए तो आप मेडिकल स्टोर पे जाएं, वहाँ से सिरप मिलेगा एक्सीफिल के नाम से, एक्सीफिल सिरप मिलेगा। वो सिरप लाकर उसका 5 ml छोटे बच्चे को और 10 ml बड़ी बकरी को सुबह दोपहर शाम 3 टाइम पिलाएं। इंशाल्लाह आपकी बकरी के अंदर से नज़ला ज़ुकाम खांसी का ये बीमारी जो ख़त्म हो जाएगी, आपकी बकरी बिल्कुल फिट हो जाएगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।